मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप आप से लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज बहुत टाइम के बाद मेरा ब्लॉग आ रहा है और आज हम जा रहे हैं घूमने के लिए। थोड़ा अकेले जा रहा हूँ फिलहाल, अभी साथ वाले कोई आया नहीं है, मतलब किसी को टाइम है नहीं, आजकल सब बिजी हैं। तो अभी मैं कहीं जा रहा हूँ, अभी मैं तैयार होता हूँ, फिर मैं सुबह ही घर में हूँ, फिर जाऊँगा 9-10 बजे से। तो बज रहे हैं सुबह के 8। और तो गाइस आज मैं जा रहा हूँ अमृतपुर, जो रानी बाग में है। रानी बाग से थोड़ा आगे है, वहाँ पे झूला पुल है, तो आज वहाँ तक का सफ़र है। तो गाइस तैयार होते हैं, फिर चलते हैं। A few moments later. तो चलिए गाइस चलते हैं, फिर दिखाते हैं आपको व्यू। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like तो गाइस अभी नैनीताल बाईपास पे आ गए हैं। ये नैनीताल बाईपास है और ये भीमताल भवाली की तरफ जाता है, ये वाला रास्ता। हमें ये वाले रास्ते पे जाना है, ये वाले रास्ते पे रानी बाग की तरफ। आज ये वाला यहाँ से रानी बाग एंटर हो जाता है। ये देखो यहाँ पे व्यू कितना मस्त लग रहा है। देखो तो गाइस अब आ गए हैं रानी बाग पुल पे, देख सकते हैं आप यहाँ पे व्यू। तो गाइस अब आ गए, देखो हम अमृतपुर पर, यहाँ से अंदर को जाएंगे अभी। तो गाइस अब चलते हैं गेट के अंदर को। अभी थोड़ा सा और जाना है कह रहे हैं, मतलब मैंने पूछा किसी को कि भाई कहाँ अभी कितना है कि झूला पुल, बताया उन्होंने कि थोड़ा सा है करके। तो गाइस अभी चलते हैं। तो गाइस मुझे लग रहा है आज मेरी लगने वाली है वाट। और मैंने अभी पूछा कि भाई एक रेस्टोरेंट था आगे, वहाँ पे मैंने पूछा कि झूला पुल कितना होगा। उन्होंने कहा कि 1-1.5 किलोमीटर आगे है। मैंने कहा भाई लगती है शायद मेरी वाट। कोई नहीं, चले हैं। Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until और यहाँ देखिए व्यू, I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. बड़ी खतरनाक यार, कैसे बना दिया होगा इतना खतरनाक पुल भी। ये है यहाँ का व्यू। तो गाइस चलो चलते हैं, वो दिखाता है कितना मस्त लग रहा है। देखो अरे यहाँ जाने में तो डर भी लग रही, यहाँ जाने में डर भी लग रही है। देखो बड़म धूप चमक रही ना, तो इसमें साफ हो रही है। यहाँ तो शूटिंग वाले भी आ रखे हैं। ये
रास्ता से हमें नीचे जाना है। देखो चलते हैं फटाफट से, छोटा सा रास्ता खुल है। अरे वाह, तो गाइस अब वापस आ गया हूँ मैं घर, और आज का ब्लॉग बहुत ही खतरनाक रहा। अरे कौवा तो घर ही थी आज, ठीक ना, इसी पता नहीं हालत ख़राब हो रही। अभी ट्यूशन जाएगी ना 7 बजे, इसका ट्यूशन जाना है, जाएगी अभी। तो गाइस आई होप आप सभी को मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो। अगर मेरा ब्लॉग अब की बार अच्छा लगा तो मैं पूरा सीन कैप्चर कर रखा है। मेरे पास ड्रोन भी था, तो मैंने मतलब 7 वाले से लिया था, ड्रोन का भी सीन पूरा दिखा रखा है। तो अगर आपको यार इस बार ब्लॉग अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। मिलते हैं आपको अगले न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।